आज शायद मार्केट में मटर लुटाया जा रहा था, तो मेरे हस्बैंड इतना सारा मटर उठाकर घर ले आते हैं और मुझसे कहते हैं कि आज से मैं सिर्फ मटर ही मटर खाऊंगा। बाप रे! ब्रेकफास्ट में मटर, लंच में मटर और डिनर में मटर। और ये कहकर वो मटर छुड़ाने लग जाते हैं। तो मैं तो लग जाती हूँ घर का काम निपटाने में। फिर मैं सोचती हूँ इतने सारे मटर को मैं रखूँ कहाँ जिससे ये फ्रेश रहे। तो मैं मटर को फ्रेश रखने का जुगाड़ लगाती हूँ। सिकुड़ी से कहती हूँ मटर लेकर के आओ। फिर हम सब बैठ जाते हैं मटर को छाँटने के प्रोसेस में। जिसमें से आधा से अधिक मटर तो खराब ही निकल जाता है, क्योंकि ये रात भर प्लास्टिक में बंद रह जाता है, मैं इसे निकालना भूल जाती हूँ। अब मैं आगे से मटर बिल्कुल नहीं मँगाऊँगी, इतने क्योंकि आधा केजी तेजस्वी मटर लोग हैं लाने हमारे बोला था, पास 5 केजी मटर कितने लाके दे दिया। शानदार मेरा विचार रख काम बढ़ा दिया इन्होंने।